नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरोग्य जगत में। दोस्तों, यदि आपको खांसी है और आप इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं और आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं, तो आज मैं आपको इस वीडियो में खांसी का उपचार ही बताने जा रही हूँ, जिन्हें आजमा कर आपकी खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि आखिर कौन सा उपचार है जिससे खांसी एकदम छूमंतर हो जाएगी। दोस्तों, खांसी से छुटकारा पाने के लिए आप थोड़ा सा अदरक लें, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा गुड़, थोड़ी सी काली मिर्च और कुछ पत्ते तुलसी के भी ले लें। इन सब को 1 कप पानी में उबालें। जब पानी उबल रहा हो तो उसकी भाप लें तथा जब पानी 1/4 रह जाए तब उस पानी को ठंडा करके दिन में 2 बार पिएं। इस पानी को पीने से आपकी खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा आप दूसरा उपचार भी ले सकते हैं। दूसरा उपचार ये है कि थोड़ा सा गुड़ लें, थोड़ी सी अदरक लें, थोड़ी सी अजवाइन लें और थोड़ी सी हल्दी लें और इसके साथ साथ कुछ बूंदें सरसों के तेल की भी ले लें। इन सबको मिक्स करके छोटी छोटी गोली सी बना लें और उन गोलियों को चूसें। ये गोलियां दिन में 3-4 बार चूसें। इनसे भी आपको बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा और आपकी खांसी भी एकदम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इन नुस्खों को बहुत से लोगों ने आजमाया, जिन्होंने अपने फ़ायदे वीडियो के जरिए बताए। तो आइए दोस्तों, देखते हैं कि किसको कितना फ़ायदा हुआ। कल भी बात हुई थी आपसे शायद। हाँ जी, हाँ जी, कल भी बात हुई थी भैया। कल किस सिलसिले में बात हुई थी? कल वो जुकाम और खांसी के लिए आपने काढ़ा बताया था एक। अब कैसा है? अब तो ठीक है भैया, बेटर है अब काफी। क्या क्या बनाया था, कैसे बनाया था? अदरक लिया था, वो ली थी अजवाइन, गुड़ और काली मिर्च और तुलसी के पत्ते। इनको अच्छे से पहले गैस पे करके उसकी भाप ली थी। फिर जब वो पूरा पानी सूख के थोड़ा सा रह गया था फिर उसको लिया था। कितनी बार लेना पड़ा आपको? 2-3 बार लिया था भैया मैंने। नमस्ते भैया जी, वंदे मातरम। आज मैं अपना एक एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। मेरा एक बेटा है 9 साल का। उसे अभी कुछ दिन पहले बहुत ज़्यादा खांसी हो गई थी, इतनी कि वो नॉन स्टॉप खांसने में ही लगा हुआ था और मुझे उसे देख करके बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैंने आपसे पूछा था कि आप कुछ खांसी के बारे में उसके बताएं, तो आपने मुझे बताया कि थोड़ा सा गुड़, अदरक, अजवाइन, हल्दी एंड सरसों का तेल जो 4-5 बूंद लेना है और इन सब चीज़ों को भी थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेना है। तो ये बच्चे को मैंने चूसने के लिए दिया दिन में 3-4 बार। तो इसी को चूसने से ही 1-2 दिन में ही मेरे बच्चे की खांसी बिल्कुल ठीक हो गई और अब उसे बिल्कुल खांसी नहीं है। तो थैंक यू भैया जी, आपने मुझे इतना अच्छा ये नुस्खा बताया खांसी के लिए। तो थैंक यू सो मच और वंदे मातरम भैया जी, धन्यवाद।